टू इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट स्पेस। फैक्ट नंबर 1, जब आप सनसेट को पृथ्वी से देखते हो तब हमें वो लाल पीले रंग का दिखता है, लेकिन आप सनसेट को मंगल ग्रह से देखोगे तो आपको नीले रंग का दिखेगा। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है रशिया के अंतरिक्ष यात्री यानी कि कॉस्मोनॉट्स अंतरिक्ष में जाते वक्त गन लेके क्यों जाते थे? क्या उन्हें डर लगता था कि कोई अंतरिक्ष में उन पे अटैक कर देगा? तो इसका जवाब है नहीं। कॉस्मोनॉट जो गन लेके जाते थे उस गन का नाम था TP-82। तो सवाल ये है कि कॉस्मोनॉट अंतरिक्ष में गन लेके क्यों जाते थे? तो सुनो, वो गन उन्हें इसलिए दी जाती थी अगर मान लो स्पेसशिप को जहाँ पर लैंड करना है वहाँ लैंड न करते हुए गलती से साइबेरिया के जंगल में लैंड करती है तो कॉस्मोनॉट की जान को खतरा था, क्योंकि साइबेरिया के जंगल में भेड़िया और भालू थे जो कॉस्मोनॉट पर अटैक कर सकते थे, उन्हें मार सकते थे। इसलिए जब तक रेस्क्यू टीम कॉस्मोनॉट को रेस्क्यू करने नहीं आती तब तक खुद का बचाव करने के लिए उस गन का इस्तेमाल किया जा सकता था, और इस गन का इस्तेमाल शिकार करने के लिए और सिग्नल देने के लिए भी किया जा सकता था। इस गन का यूज़ 1996 से 2007 तक किया गया। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।